अगर तुम्हारे विश्वास और लोगों का नज़रिया तुम्हारे बिहेवियर में इतना इम्पोर्टेंट रोल निभाता है, तो वो आता कहाँ से है? रियलिटी में तुम्हारी पहचान बनती कैसे है? तुम अपनी पहचान के नए बेनिफिशियल पार्ट पर जोर कैसे डाल सकते हो? और तुम्हारी लाइफ के बैरियर को धीरे-धीरे कैसे मिटा सकते हो? तो जेम्स क्लियर कहते हैं कि पहचान बदलना कोई रातों-रात होने वाला चमत्कार नहीं है, बल्कि एक ग्रेजुअल ग्रोथ है। इसे तुम 2 आसान स्टेप में कर सकते हो। पहला स्टेप, डिसीजन लो कि तुम किस टाइप के इंसान बनना चाहते हो। दूसरा स्टेप, छोटी-छोटी जीतों से इसे खुद के सामने साबित करो। फॉर एग्जाम्पल, अगर तुम एक राइटर बनना चाहते हो, तो रोजाना एक पेज लिखने से तुम हर बार खुद को ये प्रूफ देते हो कि हाँ, मैं एक राइटर हूँ।